पहले सी वाइट में ये और फिर उसके बाद ये सेल्फ को मैंने साइड राइट करके यही है क्लच बेयरिंग। ये हमारा गियर बॉक्स, ये देखो ऑयल लीक होने की वजह से इतनी जंग लग गई है। ये रहा क्लच बेयरिंग और ये रहा क्रैंक शॉफ्ट गियर, ये रहा शॉफ्ट और ये रहा स्कॉर्पियो। ये हम काम कर रहे हैं। ये हमारी न्यू क्लच बेयरिंग जिसमें किसी की स्टार्ट लगी हुई है, जिस नंबर ये हमारी और ये हमारी क्लच बेयरिंग। हमने गियर बॉक्स चार्ज किया, ये देखो हमारा गियर बॉक्स और हम गियर बॉक्स उतार चुके हैं और फिर बेयरिंग रिप्लेस कर रहे हैं। तो वो खराब हो चुकी है। तो ये हमारा क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट, ये फ्राई व्हील जो इसकी बेयरिंग लीक हो चुकी थी, इसकी वजह से क्लच एकदम बैठ रहा है, सब चल रहा है। ये हमारा क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट, फ्राई व्हील, इसमें ये सब है।